मैं तो सच्ची पागल हो गई हूँ मीशो से सामान खरीद खरीद के। अब तो सच्ची मुझे मीशो के नाम की एक फैक्ट्री डाल ही लेनी चाहिए। पर मैंने इतने सुंदर सुंदर कुर्ता सेट मंगवाया ना कि दिमाग खराब हो जाएगा। सबसे पहले ये ग्रीन वाला देखो, काई वाला रंग है पर सुंदर बहुत है। पर ये नीले वाला तो इतना घटिया और निहायती बकवास आया है ना कि बिल्कुल भी मत लेना। और ये ग्रे वाला देखो, चुन्नी के नाम पर मीशो ने पूरी चद्दर भेजी है पर सुंदर है। अब मीशो की हर चीज अच्छी ही है, मजाक थोड़ी है, क्योंकि चुन्नी के नाम पे मच्छरदानी का कपड़ा भेजा है। पर ये वाला सूट झकास बिंदास फाड़ू क्लास आया है, उतना ही ये निहायती घटिया और एकदम बकवास आया है। पर नीले से प्यार इतना कब हुआ कि नीले नीले सूट ही मंगवा डाले और कोई रंग ही नहीं लिया। आप लिंक के लिए कम्युनिटी पोस्ट चेक करो या पिन कमेंट लिंक्स